ये देखकर आपने गैस कर ही लिया होगा आज हम क्या लेकर आए हैं। और अगर नहीं तो आज मैं आपको बताऊंगी कुछ अमेजिंग रेमेडीज फॉर कफ और कोल्ड। हेलो गाइस, वेलकम टू लेट्स गेट क्योर। हियर वी आर अगेन विद अ न्यू वीडियो फॉर ट्रीटमेंट ट्यूसडे। जैसे कि हम सबको पता है कि कोल्ड होना इज़ नॉट अ प्लेजेंट फीलिंग एट ऑल। हमारी डिफ़िकल्टी और भी बढ़ जाती है जब हमें स्टफ नोज़, रनिंग नोज़, वाटरी आइज़ और फीवर जैसे सिम्टम्स होने लगते हैं। कुछ एक्सीलेंट रेमेडीज़ है जो इन सब चीज़ों से रिलीफ दे सकती है। हियर आर सम वेज टू क्योर कोल्ड एंड कफ। कोल्ड और कफ ग्रेजुअली यानी स्लो इंक्रीज होता है। जैसे ही हमें कुछ माइल्ड सिम्टम्स दिखने लग जाते हैं तभी हमें ये रेमेडीज यूज़ करना चाहिए सो दैट द कोल्ड एंड कफ डज नॉट इंक्रीज। नहीं तो वो इन्फ्लुएंजा या ब्रीदिंग इश्यूज में कन्वर्ट हो जाएगा विच विल बी मोर डिफ़िकल्ट टू क्योर। जैसे ही आपको स्टफ्ड नोज, वाटरी आइज़ या ऐसे कुछ सिम्टम्स दिखाई दे वैसे ही ये सिंपल होममेड रेमेडीज़ ट्राई करें। ये रेमेडी हमें ऑनगोइंग वायरस के सिम्टम्स से लड़ने में भी हेल्प करता है। इस वीडियो में मैं आपको 3 तरीके की रेमेडीज़ बताने जा रही हूँ। ये तीनों रेमेडीज़ बहुत ही इफ़ेक्टिव या बेस्ट मानी गई है और ये तीनों रेमेडीज़ बहुत इजीली अवेलेबल है आपके किचन में। सो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी पहली रेमेडी से। आप अब एक मोर्टार पेस्टल ले यानी कि इमाम दस्ता। अगर आपके पास मोर्टार पेस्टल नहीं है तो आप चकला बेलन का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम 1 इंच जिंजर लेंगे। ये जिंजर को पेस्टल के हेल्प से क्रश कर लेंगे। साइंटिफिक रिसर्च बताती है कि जिंजर में मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ है जो कि कोल्ड और सोर थ्रोट को क्योर करने में हेल्प करता है। जिंजर हमारे गले को सूद या ठंडा कर देता है। जिंजर से कंजेशन और इन्फ्लेमेशन भी रिड्यूस हो जाते हैं। अब इस मिक्स में हम ½ टीस्पून हल्दी ऐड करेंगे। हल्दी यानी कि टर्मरिक म्यूकस प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है जो कि हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक में से माइक्रोब्स को फ्लश कर देता है विच क्लियर्स आवर रेस्पिरेटरी ट्रैक, जिससे डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग कम हो जाती है। नाउ ऐड 1 टीस्पून ऑफ हनी। हनी कफ रिड्यूस कर देती है और माना जाता है कि हनी कफ सप्रेसेंट से भी अच्छा काम करती है। इसे 1 स्पून भर के ले सकते हैं। आप जिंजर जूस के साथ भी हनी और हल्दी मिक्स करके ले सकते हैं विथ वार्म वाटर। नाउ लेट्स जंप टू अ नेक्स्ट रेमेडी। आई एम श्योर ये रेमेडी तो आपको पता ही है और ये सबसे इजी रेमेडी है। हम एक ग्लास में वार्म वाटर लेंगे और ½ टीस्पून नमक ऐड करेंगे। मिक्स इट वेल एंड गार्गल ट्वाइस अ डे। सॉल्ट वाटर गार्गल से आपके थ्रोट में जो म्यूकस और फेलगम होता है उसे सॉल्ट वाटर गार्गल कम कर देता है विच रिजल्ट्स इन लेसनिंग योर कफ। इजंट इट द इजीएस्ट? येट हम ये नहीं करते हैं। अब हम जाते हैं हमारी बेस्ट और लास्ट रेमेडी की तरफ। 1 ग्लास पानी लीजिए, इसमें 1 इंच जिंजर ऐड करें और ये मिक्सचर को बॉईल करें। बॉईल होने के बाद जब आप इसे आपके ग्लास में स्ट्रेन करें, ये मिक्सचर में ½ टीस्पून लेमन जूस ऐड करें। मिक्स इट वेल एंड ड्रिंक इट। ये एक बहुत ही टेस्टी रेमेडी है एंड बाय फार द बेस्ट ऑफ ऑल। लेमन हेल्प करता है कंजेशन को रिड्यूस करने में। लेमन से विटामिन सी भी मिलता है जो बहुत ही बढ़िया है हमारी इम्यूनिटी के लिए। आई एम श्योर दीज रेमेडीज विल वर्क फॉर यू इन अ अमेजिंग वे। दिस वॉज इट फॉर आवर ट्रीटमेंट ट्यूसडे। सी यू इन आवर अपकमिंग स्किन केयर सैटरडे।
and do suggest me what treatment home remedies you want. Till then, do like, share, comment, subscribe. Goodbye.